कुछ लोगों ने देखा है कि वो सपने में डर जाते हैं एकदम अचानक से। कोई पायल की आवाज़ सुनता है या फिर कोई अचानक से आवाज़ सुनता है सपने में और एकदम परेशान हो जाता है। तो चलिए आज की वीडियो में जो स्पेशल जो मैं बताने वाला हूँ कि सपने में किसी भी तरह की आवाज़ का सुनना, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, यानी कि चाहे कोई लड़का देखे या फिर कोई लड़की देखे इस सपने को, तो दोनों के लिए है। छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं कहना चाहता हूँ कि अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि मैं अपने इस चैनल पर रोज़ एक वीडियो अपलोड करता हूँ सपने की जानकारी, यानी कि ख्वाब की ताबीर और हिकमत और जादू टोने से रिलेटेड मैं वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लास्ट तक देखना। सपने में अगर कोई मर्द आवाज़ सुनता है, यानी कि बहुत तेज़ आवाज़ थी, तेज़ आवाज़ सुनी है, तो उसका मतलब है उस मर्द के लिए बुजुर्गी पाएगा, यानी कि अच्छा मतलब है, उसका मर्तबा अच्छा होगा। और अगर कोई देखे कि उसकी आवाज़ बुलंद हो गई थी, यानी कि अपनी ही आवाज़ सपने में तेज़ हो गई है, तो उसका मतलब है उसी कदर वो बुलंदी पर जाएगा और उसके नाम का चर्चा होगा हर जगह पर। और अगर देखें कि उसकी आवाज़ कमज़ोर हो गई थी सपने में, यानी कि जिस तरह देखते हैं कि भाई किसी ने दबिश दे रखी है मेरे ऊपर और आवाज़ जो है बहुत कमज़ोर, निकल नहीं रही बिल्कुल भी, तो लोगों में उसकी जो आवाज़ है वो कमज़ोर पड़ेगी। उसकी जो बातचीत लोगों के साथ में जो उसकी मतलब अच्छा कनेक्शन होगा वो उसका कमज़ोर पड़ जाएगा और उसको कोई भी याद नहीं करेगा, उसके लिए परेशानियाँ खड़ी हो जाएंगी। और अगर सपने में बुलंद आवाज़ मर्दों के लिए तो ठीक है, यानी कि बुजुर्गी पाने की दलील है, नेक काम करने की दलील है, अच्छे काम करने का मतलब है। लेकिन अगर सपने में औरत आवाज़ देखे, बुलंद आवाज़, बहुत तेज़ आवाज़, तो औरत के लिए बुलंद आवाज़ देखना बुरा है, परेशानियों की दलील है, यानी कि उसके साथ में, औरत के साथ में परेशानियां खड़ी हो सकती हैं। तो औरत अगर सपने में देखे कि आवाज़ तेज़ थी और डर गई है, तो औरत के लिए दिक्कत परेशानियां हैं। और मर्द के लिए अगर मर्द आवाज़ तेज़ देखे तो उसके लिए फ़ायदा है। तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं वीडियो रोज़ अपलोड करता हूँ, एक वीडियो रोज़। और अगर किसी भी सपने की जानकारी आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट करें, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगा, क्योंकि मैं अपने इस चैनल पर हर कमेंट का रिप्लाई करता हूँ। जो भी कोई मुझसे कोई भी सपने की जानकारी पूछता है मैं जवाब देता हूँ, और आपकी भी कमेंट का मैं जवाब ज़रूर दूंगा। अगर आप भी चाहते हैं किसी तरह की जानकारी, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी करें।